हमारे नवी मुंबई में हो रही है, मतलब कि पूरे मुंबई या महाराष्ट्र में हो रही है झमाझम बारिश। तो इस बारिश में मन किया कि क्यों ना हम चाय पीने जाएं और कुछ खाने जाएं। तो हम सब जा रहे हैं, मैं अपने हस्बैंड और बच्चों के साथ पहुंच गई हूँ आई लव उल्वे के पास, जहाँ है हमारे चाय की दुकान। और वहाँ हमने कुछ बहुत ही यम्मी सा चीज मंगाया है। एक है दही कचौरी, और एक है पनीर ब्रेड कटलेट, और एक सिंपल ब्रेड कटलेट, और 3 गर्मा गर्म इलायची और अदरक वाली चाय। विहान बहुत खुश दिख रहा है। सब खाने के बाद मैंने तो ली मस्त चाय की चुस्की, गरम गरम चाय, ठंडी ठंडी बारिश, बहुत मजा आ रहा था। और यहाँ पे जब विहान को पूछा, नहीं यहाँ पे मीहू को देखिए, मीहू की अभी दही कचौरी उसके पापा की खत्म नहीं हुई, और विहान तो पूरा चट कर गया और कह रहा है वाह मजा आ गया। और यहाँ न्याम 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 खाते हुए उसके पापा। और सब पेमेंट करने के टाइम पे मैं तो मजे ले रही थी अम्ब्रेला में, और मिही का अपने रेनकोट में। विहान की चाय खत्म नहीं हुई।